अच्छा, बेबी ने फीड ले ली है। अब जो सेकंड स्टेप होता है गुड फीडिंग के लिए, वो होता है बर्पिंग, यानी कि डिकार दिलवाना। जब बच्चे को आप डिकार दिलवाते हैं, उसे एक तो दूध पीते हुए जो बच्चे के साथ एयर जाती है स्टोमक के अंदर, मैदे के अंदर, एक तो वो निकलती है, और दूसरा जो दूध एसोफेगस में, खुराक की नाली में होता है, अगर रह जाता है तो वो नीचे चला जाता है स्टोमक में, जिससे बच्चा वॉमिट कम करता है। बर्पिंग कैसे देनी है? इसको उठाना है, बेबी को कंधे के साथ लगाना है और पीछे से थपकी देनी है। थपकी देनी है, रब करना है, उससे बेबी बर्प करता है। बर्पिंग करवा रहे हैं। इसमें ये इम्पोर्टेंट होता है कि अक्सर औकात बच्चे बर्प करते हैं और आपको साउंड सुनाई देती है, लेकिन समटाइम साउंड का आना ज़रूरी नहीं है। लेकिन बर्पिंग दिलवाना हर फीडिंग के बाद ये एसेंशियल पार्ट है, और इसकी वजह से बच्चा दूध अच्छा हज़म करता है और कंफर्टेबल भी होता है। थैंक यू।